क्या आप जानते हैं चाइना ने टेक्नोलॉजी में अब ये जापान तो जैसे रोबोट देशों है को ना। भी पीछे छोड़ दिया है, क्योंकि जहां भारत और दूसरे रोबोट देशों क्या में कर रहा खेती है? का काम इंसान करते हैं, वहीं चाइना में अब ये काम रोबोट द्वारा किया जाता वो है। जितना खेती काम कर एक रहा है, इंसान पूरे बहुत दिन में बढ़िया। करता है उतना तो ये रोबोट एक घंटे में कर देता है, वो भी बिना थके और बिना रुके। और जहाँ भारत में जेसीबी मशीन का इस्तेमाल खुदाई करने के लिए होता है, वहीं चाइना में ये क्या लोग बना इससे रहा मछलियाँ पकड़ते हैं। पहले खाना डालकर मछलियों को बुलाते हैं, फिर पानी के साथ ही उसे बाहर निकाल लेते हैं। और तो और है? ये जब चाइना के वर्कर्स को काम करते समय भूख लगती है तो वो जेसीबी की बकेट को तवे की तरह इस्तेमाल करते हैं और इसके नीचे आग लाइक जलाकर जरूर कर, खाना वीडियो पका पसंद लेते आए हैं। तो। और तो और इस देश में आपको पहाड़ चढ़ने के लिए भी बिल्कुल मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पहाड़ों पर अपने आप चढ़ने वाली सीढ़ियाँ लगाई गई है। वीडियो पसंद सीढ़ियाँ आए लगा दी सब्सक्राइब मैंने। करें।